हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू अनूज किचन रेसिपी। कैसे हैं आप लोग? आई होप आप लोग बहुत अच्छे होंगे। आज हम आपके लिए लेके आए हैं 5 मिनट में बनने वाली बहुत ही टेस्टी और यमी रेसिपी, जो बच्चे हों बड़े हों सभी को बहुत पसंद आने वाली है। तो यहाँ पे देखिए हम बनाना स्टार्ट करते हैं और आप इस रेसिपी को एंजॉय कीजिए। सारे इंग्रेडिएंट आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। थोड़ी गला ख़राब होने की वजह से ज़्यादा बोल पाना पॉसिबल नहीं है, तो आप यहाँ पे इस रेसिपी को एंजॉय कीजिए। रेसिपी आपको कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताएं और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। शेयर करें, लाइक करें। आप अपनी रेसिपी को एंजॉय करिए और अपने घर में ज़रूर बनाइएगा। थैंक यू।